बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, दरियाओं की ताज़ा तरीन अपडेट में आप सभी को वेलकम करते हैं। नाज़रीन, आज की सबसे बड़ी अपडेट ये है कि इस वक्त दरियाए सिंध में तरबेला डैम से पानी छोड़ दिया गया है। बहुत ज़्यादा हद तक स्पिलवेज तरबेला डैम के खोल दिए गए हैं। मैं पहले बकिया दरियाओं का डेटा बता देता हूँ ताकि जो दूसरे दरियाओं के रहने वाले लोग हैं उन्हें जल्दी उस डेटे का पता चल जाए। फिर हम दरिया सिंध पर बात करेंगे। पहले दरिया सतलुज की बात करें तो गंडा सिंह वाला पर इस वक्त पानी का खराज 3600 है, सुलेमान की पर 7900 है, इस्लाम पर 7000 है और पानीनद पर 16000 क्यूसेक है। दरिया रावी जस्टर पर इस वक्त पानी का खराज 4800 है, शाहदरा पर 14000 है, बलूकी पर 9000 है, सिधनाई पर 3000 है। दरिया चनाब मराला पर इस वक्त पानी का खराज 22000 है, खानकी पर 34000 है, कदराबाद पर 22000 है और त्रिमो पर 17000 है। दरिया नीलम झेलम की बात करें तो मुजफ्फराबाद पर 15000 है, डोमल पर 14000 है, चटर क्लास पर 36000 है, आज़ाद पतन पर 38000 है, कोटली पर 3400 है और मंगला डैम से पानी का खराज 15000 क्यूसेक है। रसूल पर इस वक्त पानी का खराज नहीं हो रहा। मंगला डैम का जो लेवल है वो 1194 फीट तक पहुँच चुका है। इसकी मैक्सिमम गुंजाइश जो है वो 1242 फीट है। अब दरिया सिंध की बात करें तो पीछे से इस वक्त सकरदो पर पानी का खराज 97,000 है, प्रताप ब्रिज पर 1,42,000 है, बिशाम पर 1,85,000 है। तरबेला डैम का जो लेवल है वो 1525 फीट तक भर चुका था। अब इसकी जो गुंजाइश थी वो 25 फीट बाकी थी। तरबेला डैम के सुबह 6 बजे से स्पिलवेज जो थे वो आहिस्ता आहिस्ता खोले जा रहे थे। अब जो है वो मुकम्मल तौर पर स्पिलवेज खोल दिए गए हैं और यहाँ से जो इस वक्त पानी का अखराज दरिया सिंध में किया जा रहा है ये निचले दर्जे के सैलाब का अखराज है और यहाँ पर इस वक्त 3.25 लाख के लगभग पानी का अखराज दरिया सिंध में किया जा रहा है। 2,63,000 क्यूसेक इस वक्त तरबेला डैम से दरिया सिंध में पानी का अखराज किया जा रहा है। उधर काबुल से भी 70,000 क्यूसेक पानी का अखराज दरिया सिंध में हो रहा है। तो आप अंदाज़ा लगाएं ये 3 लाख से भी ज़्यादा का सैलाबी रेला इस वक्त दरिया सिंध में दाखिल हो चुका है, जो कि काला बाग और चश्मा पर दरमियाने दर्जे का सैलाब बन सकता है। काला बाग पर इस वक्त पानी का खराज 2,16,000 है, चश्मा पर 2,24,000 है, तौसा पर 1,81,000 है, गुड्डू पर 1,55,000 है और सखर पर 86,000 है। नाज़रीन, ये थी आज के हवाले से अहम तरीन अपडेट। मिलते हैं अगली वीडियो में, तब तक के लिए अल्लाह हाफ़िज़।